Assalamu alaikum and very good morning to all my dear students. How are you all? Dear students, come back to your English study. Today, in class 2, subject English, I am going to make recapitulation of unit number 8. Okay? So students, in unit number 8, there are one poem and one lesson. What is the name of the poem? I am the music man. Okay? And the name of the lesson is The Mumbai Musicians. Okay? So students, in this video, I will share summary of this both poem and unit lesson. Okay? So everyone, open your Marigold textbook. Let's see. Students, the name of the poem is I am the music man. In this poem, it is said that I am the music man. I come from far away. Main bahut dur se aata hu. Or what can I do? I can play piano. Okay. What is the sound of piano? Pia, pia, piano. Then next one. Once again, this boy is saying that I am the music man and I am coming from very far and I can play big drum. Okay, this one, big drum. And what is the sound of the big drum? Boom di boom di boom di boom. Okay. So students, this was the little small poem. Okay. आपकी छोटी सी पोम थी आई एम द म्यूजिक मैन. ये पोम में ये बॉय क्या बोलता है कि मैं बहुत दूर से आता हूँ और मैं म्यूजिक मैन हूँ एंड मैं क्या प्ले कर सकता हूँ पियानो एंड बिग ड्रम. ओके, लेट्स सी इट्स गिव मीनिंग्स. ओके, न्यू वर्ड्स. म्यूजिक मैन, म्यूजिक मैन मीन्स अ मैन हु प्लेज द म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट. ओके, far away. Far means at a great distance and away means away from a particular place. Okay, then play. What is the meaning of play? Play means to be involved in, means to play musical instrument. Okay, next, piano. What is the meaning of piano? Piano means a large keyboard musical instrument. Okay, we can say this one is piano. Next, drum. What is the meaning of drum? Drum means an instrument played with hands or sticks. Aapne drum to dekha hoga. Okay, and boom. Boom means a loud deep sound. Okay, let's see its question answer. Okay, question number 1. What are the two instruments that the music man can play? So, answer is the music man can play piano and drum. Okay? Next question. Where does the music man come from? Music man kahan se aata hai? The music man comes from far away. Okay, very easy answer. Now students, let's see the lesson, The Mumbai Musicians. Okay, it's a very nice story. Okay, so let's see summary of this story. Ye story mein kya hota hai? Once upon a time, there was a donkey. Okay, this one is donkey. What was the name of this donkey? Gopu. Okay, and he was working from many hours in the house of the farmer. Ye donkey hai Gopu, wo bahut saalon se ek farmer ke wahan kaam karta hai. He had carried many heavy. Here are the top search results. He had carried many heavy snacks of corn and sugar cane. Okay, ये जो गोपू है वो अपनी ये जो बैग है उसके ऊपर बहुत हैवी सैक्स, सैक्स मीन्स ये बंडल. ओके,
तो ये सैक्स बहुत हैवी कॉर्न और सुगर कैन की फार्म में से फैक्ट्री तक पहुंचाता था. ओके अब वो बहुत, नाउ ही वाज टायर्ड एंड ओल्ड, मींस ये बहुत थक गया था और ओल्ड हो गया था, उसकी एज हो गई थी. सो फार्मर ने सोचा कि ये गोपू है, उसने मेरे वहाँ बहुत काम किया है, तो मैं उसको वर्ड घुमाने भेजता हूँ. ओके सो फार्मर ने क्या किया, ही सेड टू गोपू डैट यू आर गुड डोंकी एंड टेक दिस सैक ऑफ कॉर्न एंड गो एंड सी द वर्ल्ड बिफोर यू बिकम टू ओल्ड, टू और ज़्यादा ओल्ड हो जाए, उससे पहले वर्ल्ड घूम के आ. और उसको क्या दिया, सैक ऑफ कॉर्न. ओके सो गोपू स्माइल एंड से गुड बाय, फिर ये गोपू निकल पड़ा दुनिया घूमने के लिए. ओके तो रास्ते में उसने क्या सोचा, आई एम गुड एट म्यूजिक. ओके मैं म्यूजिक में गुड हूँ, अच्छा हूँ. सो उसने सोचा कि आई विल गो टू मुंबई. ओके मैं कहाँ जाऊँगा, मुंबई जाऊँगा एंड देयर आई विल बिकम अ म्यूजिशियन, मैं अच्छा सा म्यूजिशियन बनूंगा. ओके सो ही वॉज गोइंग टूवर्ड्स द मुंबई, वो मुंबई जाने के लिए निकल पड़ता है. सो ऑन द वे ही मेट अ डॉग, रास्ते में उसको कौन मिलता है, डॉग मिलता है. ओके सो वॉट वॉज द नेम ऑफ द डॉग, डॉग का नेम क्या था, डोपू. तो डोपू ने पूछा कि वेर आर यू गोइंग, तू कहाँ जा रहा है. सो डोपू ने क्या, ये जो डोंकी है गोपू, उसने क्या रिप्लाई दिया, आई एम गोइंग टू मुंबई टू बी म्यूजिशियन, मैं म्यूजिशियन बनने मुंबई जा रहा हूँ, तुझे आना है, वुड यू लाइक टू कम. तो डोपू ने क्या बोला, यस मुझे भी आना है. सो दे बोथ वेर गोइंग टू मुंबई टू बी अ म्यूजिशियन. सो ये सब मुंबई जा रहे हैं ओके म्यूजिशियन बनने के लिए. सो ऑफ वेंट टू फ्रेंड्स ऑन द डस्टी रोड टू मुंबई. ओके ये दोनों फ्रेंड डस्टी रोड पे जा रहे हैं. सो रास्ते में उसको बॉल ऑफ फायर जैसा कौन दिखाई देता है, एक कैट. ओके और ये कैट का नेम क्या था, फरी. सो फरी आज दिस बोट. ओके ये फरी दोनों को पूछती है कि आप लोग कहाँ जा रहे हैं. तो ये दोनों ने रिप्लाई दिया कि हम लोग म्यूजिशियन बनने के लिए जा रहे हैं, वुड यू लाइक टू कम विथ अस, तुझे भी हमारे साथ आना है. सो फरी ने क्या किया, यस मुझे भी आना है. ओके सो ये तीनों जा रहे हैं, गोपू डोपू एंड फरी. ओके सो ये तीनों को रास्ते में कौन मिलता है, कुकू. ओके सी दिस वन कुकू, एंड कुकू क्या बोलता है, आई लव म्यूजिक एंड विश टू जॉइन योर बैंड. ओके मैं मुझे म्यूजिक पसंद है एंड मैं आप लोगों की बैंड में शामिल होना चाहता हूँ, ओके ज्वाइन होना चाहता हूँ. सो दे ऑल रीच अ हाउस विथ अ लाइट, फिर ये चारों चार एक हाउस था लाइट वाला, वहां पहुंचते हैं. ओके और क्या हुआ, ये लोग टायर्ड थे, थक गए थे जर्नी की वजह से और हंगरी भी थे, भूखे भी थे. सो उन लोगों ने वो हाउस में देखा, तो हाउस में क्या दिखाई दिया, दे शो अ टेबल विथ डिलीशियस फूड, टेबल था एक और उस टेबल पे बहुत अच्छा टेस्टी फूड था. ओके सो उन लोगों ने क्या सोचा, दे डिसाइडेड टू सिंग टू लेट द पीपल इनसाइड नो दैट दे वेर म्यूजिशियन. ये लोगों ने सोचा कि चलो हम सिंग करते हैं, गाते हैं, तो ये जो हाउस में लोग बैठे हुए हैं पीपल, उनको लगे कि हम म्यूजिशियन है. ओके सो दे स्टार्टेड सिंगिंग. तो क्या हुआ, यू कैन सी देखो ये हाउस में लोग बैठे हुए हैं, तो ये चारों ने सिंग करना स्टार्ट किया. तो क्या हुआ, द पीपल इनसाइड थॉट दैट द गोस्ट हैड कम टू स्केयर देम. ये जो हाउस में लोग बैठे हुए थे, इन्होंने सोचा कि गोस्ट आए हुए हैं, गोस्ट मीन्स भूत आए हैं हमें डराने के लिए, स्केयर मीन्स डराना. ओके सो
ये लोग ने क्या सोचा कि भूत आए हैं हमें डराने के लिए. सो ये डर के मारे जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी वहां से निकल पड़े. ओके ये हाउस लीव करके ओके एंड गोपू डोपू एंड फरी थे ये सब हाउस में गए और जो भी डिलीशियस फूड था वो सब पेट भर के खाया ओके बहुत अच्छे से. सो स्टूडेंट्स दिस वाज द स्टोरी द मुंबई म्यूजिशियंस. ओके नाउ लेट्स सी इट्स गिव मीनिंग्स न्यू वर्ड्स. ओके टायर्ड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ टायर्ड. टायर्ड मींस इन नीड ऑफ स्लीप और रेस्ट. ओके म्यूजिशियन म्यूजिशियन मींस अ पर्सन हु प्लेज म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट. जो पर्सन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले करता है उसको हम क्या बोलते हैं म्यूजिशियन. नेक्स्ट पीप्ड. पीप्ड का मीनिंग क्या होता है लुक्ड क्विकली एट समथिंग. ओके हम विंडो में से जो झांकते हैं अंदर उसको पीप्ड बोलते हैं. देन डिलीशियस डिलीशियस मीन्स टेस्टी. ओके देन गोस्ट गोस्ट मीन्स डेड पर्सन विच इज बिलीव टू अपीयर. जो डेड पर्सन होता है जो इंसान मर जाता है और हम सोचते हैं कि वो जिंदा हुआ है मीन्स उसको हम भूत बोलते हैं. ओके गोस्ट देन नेक्स्ट स्केयर स्केयर मीन्स फियर फियर मीन्स डर जो डर होता है उसको स्केयर बोलते हैं. ओके सो स्टूडेंट्स दिस वॉज द समरी ऑफ योर यूनिट नंबर 8 पोम I am the music man and the lesson Mumbai musician. Okay, so students, if your work is still incomplete, you will make complete in textbook also, in English CW also. Okay, and keep continue your study, write in good handwriting. Okay, thank you. Have a nice day.